लोकसभा के विरोधी पक्ष नेता हमारे नेता आदरणीय राहुल जी गांधी रमेश चनीतला जी छत्रपति शाहू महाराज जी नाना पटोले जी बाला साहेब थोराज जी सुशील कुमार शिंदे साहब पृथ्वीराज चौहान जी मेरे बड़े भाई संजय पाटिल एम पी प्रणितई विशाल पाटिल विश्वजीत कदम नसीम भाई चंद्रकांत धंडोरी जी साढ़े तीन शक्ति की एक पूर्ण शक्तिपीठ कोलहापुर अंबाबाई अंबाबाईचा नवरात्र उत्सव शुरू या पावन पर्वा चाह नवरात्र उत्सव चा, सर्वप्रथम सर्वाना हार्दिक शुभे इस वर्ष छत्रपति शिवाजी महाराज जी के राज्य अभिषेक का 250 वर्ष मनाया जा रहा है इसीलिए आज होने वाले मूर्ति अनावरण का एक विशेष महत्व है सर कस्बा बावड़ा जो ये भूमि है यहाँ पे जो स्टैचू बनाया गया है यहाँ राजश्री शाहू महाराज जी का जन्म यही इसी भूमि में हुआ था लक्ष्मी विलास पैलेस यहाँ पे वहां पे राजश्री शाह महाराज जी का जन्म हुआ था और हमें बड़ी खुशी है कि आज छत्रपति शिवाजी महाराज की शूरता को नमन करते हुए उनकी एक ऐतिहासिक मूर्ति को इस पावन भूमि में स्थापित किया जा रहा है अठारह पकड़ जातियों को लेकर छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने हिंदवी स्वराज स्थापन की थी और उसी तरह समाज के सर्व समाज लोगों की मनीषा को ध्यान में रखते हुए इस मूर्ति की स्थापना आज यहाँ करते हुए हमें बड़ी खुशी हो रही और दूसरी खुशी ये है कि हमारे नेता आदरणीय राहुल जी गांधी के हाथ से अनावर हो रहा है जिन्होंने कन्याकुमारी से कश्मीर तक भारत जोड़ो यात्रा और मणिपुर से मुंबई तक न्याय यात्रा के माध्यम से लोगों को अपने हक का और स्वाभिमान के बारे में विश्वास दिलाया, गरीब किसान और युवा महिलाओं को आधार दिया आज उनके हाथ से इसका अनावर होना है इससे इसके इसके ज्यादा और खुशी का दिन हमारे लिए कोई नहीं है। सर्व या पुत्र काम करना रहे। सर्व कमिटी चे मेंबर संजय पाटिल साहब ताज मूर्तिकार सतीश गार्गे आमदार ऋतुराज पाटिल श्रीराम सोसायटी सर्व संचालक यानी चांगली जवाबदारी पार पड़ी बदल ही कौतुक करतो सर आपका सर आपका ज्यादा वक्त सर आपका ज्यादा वक्त न लेते हुए फिर से राहुल जी का स्वागत करता हो और राहुल जी कांग्रेस पार्टी की तरफ से आपको हम सब आश्वासित करते हैं कि आने वाले दौर में आपके मन के आपके मन की सबको न्याय देने वाले विचार की सरकार महाराष्ट्र में हम जरूर लाएंगे जय हिंद जय महाराष्ट्र जय भवानी जय भवानी धन्यवाद बाळ फ्रीजमधून श्रीखंड काढ ना आम्ही पूर्वी घरीच बनवायचो श्रीखंड त्याची चवच वेगळी होती आता काय सगळं रेडीमेड आजी हे श्रीखंड खाऊन बघ आज तुझ्या आईनं घरीच बनवलं की काय हे आहे गोकुळच श्रीखंड जिभेवर रेंगाळणार मनावरही रेंगाळणार गोकुळ श्रीखंड मनावर रेंगाळणार ताज्या घडामोडींसाठी आर केच्या युट्यूब चॅनेल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनला क्लिक करायला विसरू नका